में ले आओ, पास में ले आओ। सही तो सही है। देखा पैर घटपट दिखाते कर पाया, बाएं पैर छोटा हुआ लगभग 1 इंच ज़्यादा। हाँ इन्हें अभी तक पता नहीं इनका पैर छोटा हुआ। अब ऐसे भी देखा तो ऐसे भी देखा इनका पैर छोटा हुआ। हाँ छोटा है। यहाँ पर लेफ्ट साइड में इनका हिप ऊपर गया है और राइट साइड में इनका हिप नीचे गया है, इसके लिए इनका लेग शॉर्ट से दिख रहा है। देखा मामन का क्या ले छोड़ा, फिर से छोड़ा। अभी इनका शॉर्ट लेग के करेक्शन के बाद भी लॉन्ग लेग का करेक्शन कर रहा हूँ। ये अभी शॉर्ट लेग का एक बाकी था, इसके बाद इनका लॉन्ग लेग चालू होने वाला है करेक्शन करने के लिए। और इसके बाद इनका कमर का जो दर्द है बहुत आसानी से चला जाएगा, इस क्योंकि ये हिप डिस्प्लेसमेंट के कारण इनको लंबर में स्पाइन पे कंप्रेशन क्रिएट कर रहा था, वो भी जाने वाला है। अब इनका ये लॉन्ग लेग का करेक्शन चालू है, आप देख सकते हैं। अब आप इनका खुद से कोई भी देख सकता है कि कितना सुधार दिख रहा है। बहुत मामूली सा इनका भी डिफरेंस दिख रहा है, वो कि निग्लेजिबल है, फिर भी बात बचा हुआ भी कर देता हूँ। सांस लो, छोड़ा, वापस छोड़ा, फिर से छोड़ा, फिर से छोड़ा, फिर से छोड़ा। सांस लो, छोड़ा, फिर से। बाहर कमर वाले फ्री हो गए, पैर सीधे रखो, सिर उठाओ, सांस लो, छोड़ दो। सांस लो, छोड़ो, उठा, देखा। अब अपन कमर चेक करो, पहले चल के देखो, बंद करी। स्टॉप करो।